एक जंगल में एक नन्हा खरगोश रहता था। वो हमेशा खेलता रहता और किसी बात की फिक्र नहीं करता था। एक दिन उसके दोस्त परिंदे ने कहा, बारिश आने वाली है, हमें पनाह बनानी चाहिए। मगर खरगोश ने हंसकर बात नजरअंदाज कर दी। कुछ देर बाद जोर की बारिश शुरू हो गई। खरगोश भीग गया और उसे छुपने की जगह नहीं मिली। वो भागकर परिंदे के बनाए हुए घोंसले के नीचे आ गया। परिंदे ने उसे पनाह दी और खरगोश को अपनी गलती का एहसास हुआ। सबक: वक्त पर तैयारी करना बहुत जरूरी होता है। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।